नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आपका मेरे YouTube चैनल पर एक और नई वीडियो में। तो देखिए, ये मैंने एक पार्सल बुलवाया है अमेज़ॉन से। देखिए, ये एक टर्बो विसल है जिसमें ट्रैक्टर के साउंड वो टर्बो जैसा आने लगता है। वैसे मेरा ट्रैक्टर टर्बो है, लेकिन मुझे वो साउंड सीटी नहीं आ रही थी, इसलिए मैंने उसको, ये देखिए आप, मैंने इसको अमेज़ॉन से बुलवाया है। 329 रुपये का है ये। आज ही आया है, अभी डिलीवर्ड हुआ है ये। देखिए, मैं इसके लिंक डाल दूँगा वीडियो में। देखिए, ये बुलवाया है मैंने। तो ये है हमारा टर्बो साउंड विसल। तो अनबॉक्सिंग करते हैं इसकी, जरा देखते हैं क्या क्या है इसमें। ये क्या है कि मेरा ट्रैक्टर तो टर्बो है, आप सबको पता है, पर क्या है जो सीटी मारता है वो सीटी नहीं आ रही थी। ये देखिए, ये कुछ ऐसे दिखने में ऐसी है। ये है हमारा बिल, साइड में रखते हैं इसको। देख सकते हैं आप, अमेज़ॉन से ही बुलाया है मैंने। चलिए हम तो ये देखिए, ये है हमारी टर्बो विसल। इसको निकालते हैं। इसको ध्यान से निकालिएगा आप। इसमें जो इसके साथ की चीज़ है, ये है विसल। आप इसको एडजस्ट कर सकते हैं इससे, कैसी क्या निकालना है आपको इससे साउंड। इसलिए ये देखिए, एक एलन की और एक स्क्रू दिया हुआ है साथ में ही। तो इसको पहले हम सिंपल में देखेंगे। ये 2 नट हैं, ये आपको ये आप साइलेंसर में कसा जाते हैं। तो देखिए, इसको हम लगा के देखते हैं पहले कैसा लगता है। ट्रैक्टर की हाइट कुछ ज़्यादा है, तो ये देखिए, ये आसानी से लग चुका है। ये कसा भी गया है। देखिए आप, तब सुनते हैं हम इसकी आवाज़ सिंपल में कैसा आ रही है, उसके बाद हम वो लगा के देखेंगे। ये मैंने ट्रैक्टर किया न्यूट्रल किया। अभी तो सिंपल ही आ रही होगी। अब जरा हम इसे हम एडजस्ट करते हैं। ये देखिए आप, काली हो चुकी है ये। देखिए, जरा हम इसका नेट एडजस्ट करते हैं, उसके बाद देखते हैं कैसा क्या साउंड रहता है। लगभग हमने इसको पूरा ही कस दिया है। अब देखते हैं इसका क्या साउंड है। काफ़ी गर्म हो रही है ये। फिर से लगाते हैं इसे। आप चाहें तो इसको ऐसे लगाएं या इधर से ऐसे लगाएं, दोनों साइड से लग जाएगी। इसको बाद में पानी से कसेंगे। पहले टेस्ट लेते हैं हम इसका। पास से सुनिए, आपको थोड़ा साउंड सुनाएगा। यह है सिंपल साउंड। ठीक है दोस्तों, तो इसको थोड़ा एडजस्ट करना पड़ेगा आपको यहाँ पर सीटी बजेगी, वहाँ पर इसको एडजस्ट करना है। तो मिलते हैं आपसे नेक्स्ट वीडियो में। वीडियो पसंद आया तो वीडियो को लाइक करें, चैनल सब्सक्राइब करें और शेयर करना ना भूलें अपने दोस्तों के साथ। और आपको ये अगर बुलवाना है तो ज़्यादा महंगे नहीं है, और मैं इसके लिंक डाल दूँगा, आप बिल्कुल ले लेना। धन्यवाद।